यह है सैमसंग J6 मॉडल। इसमें चार्जिंग जैक इसका डैमेज है, ख़राब है। आज इस फ़ोन को हम जो है ना चार्जिंग जैक को रिप्लेसमेंट करेंगे। चलिए सबसे पहले हम इसका चार्जिंग जैक को बोर्ड पर से पुराना वाला जो चार्जिंग जैक है उसको हम उतार लेते हैं, उसके बाद नया हम लगाएंगे इसमें। इसका जो चार्जिंग जैक है ये ख़राब था। ये देखिए नया वाला चार्जिंग जैक हमने उतार लिए। अब इसमें नया पिन को लगाएंगे, क्योंकि ये मोबाइल जो है ना कोई भी चार्जर लगाने के बाद चार्जिंग नहीं शो करता था, और कभी कल अगर शो करता भी था तो परसेंटेज नहीं आगे बढ़ता था, इसलिए इसका चार्जिंग जैक डैमेज था। तो चलिए हम नया चार्जिंग जैक इसमें लगाते हैं। हम नया चार्जिंग जैक लगाते हैं इसमें। हम अपने SMD की मदद से नया चार्जिंग जैक को आसानी तरीक़ा से लगा सकते हैं।
ये देखिए मेरा चार्जिंग जैक प्रॉपर तरीक़ा से लग चुका है, आप लोग देख सकते हैं। चार्जिंग जैक का जो पिन होता है इसको हम थोड़ा सा शोल्डर से रिसोल्ड कर देते हैं ताकि वो अच्छी तरीक़ा से बैठ जाए। अच्छी तरीक़ा से बैठ जाएंगे तो ये जो है ना परेशानी नहीं करेंगे, तो इसीलिए हम इसको जो है ना रिसोल्ड कर लेते हैं। इसको हम बोर्ड में अब फिक्स कर लेते हैं। फिक्स करके हम चार्जिंग को चेक करते हैं, मेरा फ़ोन चार्ज हो रहा है या नहीं। ये देखिए मेरा फ़ोन चार्ज उठा लिया, अभी 0% शो कर रहा है। हम देखते हैं कि आगे ये चार्ज होता है या नहीं। ये देखिए मेरा 1% मोबाइल शो कर गया, इसका मतलब है कि मेरा जैक सही लगा और चार्जिंग भी सही तरीक़ा से हो रहा है। इसके बाद हम जो है ना पूरी तरीक़ा से बॉडी कस के भी आप लोग को दिखाएंगे चार्ज होता है या नहीं। ये देखिए मेरा चार्ज मोबाइल हो रहा है बॉडी कस के। ये जो है टेप लगा है क्या कि डिस्प्ले इसको जो है ना ऊपर से गंद दे के इसको जो है ना चिपकाना पड़ता है। इसीलिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।